अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक हैं। तो आज मंडे का दिन है, वर्किंग डे स्टार्ट हो गया है। ये देखिए जी, पेट्रोल वगैरह ख़त्म हो गया था, पेट्रोल डलवा लिया। अब ऑफिस के लिए निकल पा रहा हूँ मैं। ये देखिए जी, ये ताजपुर है, ऑफिस के लिए निकल पा रहा हूँ मैं। आज भी बहुत ज़्यादा गर्मी है। ये देखिए जी, गत्ते वाला आदमी गत्ते इकट्ठे कर रहा है। ये रिश्ता बड़ा हुआ इसलिए आरू। ये देखिए जी, अंडे की गाड़ी आई है। ये अंडे वाला भाई है। अस्सलाम वालेकुम। ये देखिए जी, आज हम आए हैं बिस्मिल्लाह डेयरी फार्म। ये देखिए जी, ये ब्रांच है इनकी, नई ओपन हुई है। बंद वगैरह इनके पास हर चीज़ है और बहुत अच्छी चीज़ है। ये इनकी शॉप है। ये भाई हैं, चीज़ें भी दिखाइएगा ज़रा, चीज़ें भी दिखाइएगा। ये देखिए जी, ये दूध की बोतल है, ये खीर है और नीचे देसी घी है। और ये देखिए जी, ये रबड़ी दूध है इसका। ये देखिए जी, माशाल्लाह खालस दूध से ये तैयार किया हुआ है इन्होंने। सफाई चेक करें इनकी, कितनी ज़बरदस्त सफाई। और ये देखिए जी, ये सारी कुल्फ़ी हैं, फ्रेश माल है। कुल्फ़ी निकाल के दिखाएंगे। ये देखिए जी, फ्रेश कुल्फ़ी है। ये कितने की है? ये 100 रुपये। ये 100 रुपये की कुल्फ़ी है, बादाम वाली, और खालस दूध से बनाई हुई है इन्होंने। फ्रेश माल है सारा। ये देखिए, और ये देखिए जी, दूध की क्वालिटी देखिए आप, माशाल्लाह। ये देखिए जी, खालस दूध है ये। ये चमरा मंडी में इन्होंने दुकान ओपन की है। दूध देखिए जी, माशाल्लाह कितना अच्छा है इनका। और ये देखिए जी, अब आपको लस्सी वगैरह दिखाते हैं हम। ये देखिए जी, लस्सी के लिए अलग फ्रिज है और कुल्फ़ियों के लिए अलग फ्रिज है। ये देखिए जी, दही देखिए कितना थिकनेस दही है इनका। लस्सी देखिए जी, कितनी गाढ़ी दही लस्सी है। और दही देखिए जी, इतना कितना ज़बरदस्त दही जमा हुआ है। इसमें भी दही है, इसमें भी दही है। ये देखिए, तो बहुत ज़बरदस्त है। उसमें क्या, उसमें भी दही पड़ी हुई है। वो चिल्लर है। ये देखिए जी, दूध वाले चिल्लर पड़े हुए हैं। ये मशीन है दूध वाली। ये देखिए जी, इनका रबड़ी दूध है। ये स्पेशल वाला, ये रसमलाई है, स्पेशल है। ये भी आप लोग लाजमी आइएगा, स्पेशल खीर है ये देखिए। और ये देखिए जी, ये चिल्लर मशीनें हैं इनके पास, दूध वाली मशीनें हैं। ये देखिए जी, इसमें भी दही वगैरह रखी हुई है। बहुत अच्छा सेटअप बनाया है इन्होंने। और ये देखिए जी, दही भल्ले भी हैं इनके पास। दही भल्ले के अलावा दूध जलेबी भी होती है। ये देखिए, और स्पेशल फलूदा भी है इनके पास। और ये देखिए जी, ये सेटिंग भी है इनके पास बैठने की, आप बैठ के आराम से खा सकते हैं। ये देखिए जी, बिस्मिल्लाह डेयरी, ये नई ओपन हुई है इनकी शॉप।
इसके पीछे भी सेटिंग है, वो लेडीज़ के लिए है। यहाँ पे जो है ना मर्दों के लिए सेटिंग बनाई हुई है। इनका रेट वगैरह पूछते हैं, भाई से बात करते हैं। ये देखिए जी, ये बाज़ार सजा है, झंडे लगाए हैं इन्होंने। ये गरी शो वाला बाज़ार है। ये देखिए जी, झंडे वगैरह लगाए हैं। 2 दिन रह गए हैं 12 रबी अव्वल में। ये देखिए जी, ये पूरा बाज़ार सजाया। आपको दूर तक भी जो है ना झंडे झंडे नज़र आएंगे। इंशाल्लाह रात को मैं आऊँगा, जब यहाँ पे लाइटिंग वगैरह भी कर रहे हैं, स्टार्ट की हुई है उन्होंने, रात को जलेंगी, वो भी आपको दिखाऊँगा। ये देखिए जी, झंडे वगैरह बाज़ार झंडों से सजाया हुआ है। ये देखिए, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक है, दुआ करता हूँ सब ठीक होंगे। जैसा कि आपको पता है, मेरा यूट्यूब पे चैनल है राना कासिम डेली ब्लॉग के नाम से। तो आप मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और वीडियो के नीचे कमेंट किया करें और मुझे मेरे चैनल को जो है ना ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। आए भाई से बात करते हैं, भाई क्या कहते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या हाल है? ठीक है आपका? थोड़ा सा ऊँचा बोलना क्योंकि आवाज़ नहीं आ रही है, पीछे शोर है गाड़ी वगैरह। ये आपकी पहली ब्रांच है? नहीं, हमारी छठी ब्रांच। ये छठी ब्रांच है। ये चमरा मंडी में इनकी कितने नंबर वाली है? ये हमारी 6वीं ब्रांच। ये 6वीं ब्रांच है। और आपको सारी चीज़ें हमने दिखाई हैं। अच्छा, दूध का क्या रेट है आपका? दूध का 220 रुपये। 220 रुपये दूध का रेट है। और दूध की बोतल का 150 रुपये। 150 रुपया। और दही का? दही का है 240। और कुल्फ़ी का वो भाई ने बताया 100 रुपये की कुल्फ़ी दे रही है। ये मुख्तलिफ है। नहीं, वो 50 वाली भी है, 70 वाली। और रसमलाई? रसमलाई जो है वो अभी हम लोग शुरू करनी है। वो जब शुरू होगी इंशाल्लाह तब रेट होगा। और जो आपने वो खीर बनाई हुई है वो 200 रुपये का है। वो 200 रुपये का। फलूदे का गिलास वो 200 रुपये का। वो भी 200 रुपये का। तो टाइमिंग बता सकते हैं आप इनको अपनी? आपकी शॉप की टाइमिंग क्या है? 24 घंटे ही ओपन होती है। तो आप लोग भी आएँ यहाँ पे, इनके पास विज़िट करें। इनके पास बैठने की भी जगह है और जो है ना हर चीज़ इनकी जो है ना खालस है। और सफाई आपको मैंने दिखाई है इनकी कितनी ज़बरदस्त। फैमिली का भी मैंने आपको दिखाया, वो पीछे इनके जगह फैमिली की भी जो है ना वो जगह है। तो ये भाई भी आए हुए हैं यहाँ पे। भाई क्या हाल है? ठीक है आप? आपको कैसा इनका दूध का टेस्ट लगा है? देखिए जी, ये भाई रोज़ आते हैं आप? पहली दफ़ा आए हैं, विज़िट करने के लिए ही आए थे ये। तो वो कह रहे हैं हमें अच्छा लगा दूध। इंशाल्लाह आप मज़ीद इनसे चीज़ें लेके जाया करें। और जो जो देखने वाले भाई हैं वो सबसे गुजारिश है, ये चमरा मंडी में दुकान है इनकी, आप भी आएँ, इनसे दूध लेके जाएँ, दही लेके जाएँ। और काफ़ी चीज़ें इनकी इंशाल्लाह। ये दही भल्ले वाला भी सेटअप शुरू कर रहे हैं और जो है ना दूध जलेबी का भी सेटअप शुरू कर रहे हैं इंशाल्लाह। आस्ता आस्ता ये सेटअप आपको, और नाश्ते का भी यानी कि वो कह रहे हैं हम शुरू करेंगे इंशाल्लाह। तो हमारी तो दुआ है अल्लाह ताला इनके कारोबार में बरकत दे और इनको मज़ीद तरक्कियाँ दे। और जो है ना बाकी आप लोग एक बार लाजमी आइएगा यहाँ पे। ये देखें मेरे पीछे रोड चल रहा है, ये सामने स्कूल भी है, वो साइड पे स्कूल भी है एक ना। स्कूल के सामने इनकी दुकान है। आप किसी से भी जब भी कोई आएगा वो आराम से लोकेशन वगैरह भी लगाएगा तो आराम से यहाँ पे पहुँच जाएगा। बाकी इंशाल्लाह फिर मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। बच्चों के स्कूल खुल गए हैं। ये बसें आगे खड़ी हो गई हैं, छुट्टी का टाइम हो गया स्कूल का। बसें आगे खड़ी हुई हैं, ये देख लें जी। आज से बच्चों के स्कूल खुल गए। ये स्कूल है, अभी थोड़ी देर तक छुट्टी हो जाएगी 12 बजे तक।